हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू आवर चैनल। आज हम बात करते हैं एस्कोडेक्स एलएस सिरप के बारे में। इसका उपयोग जो है बलगम वाली खांसी में किया जाता है। अगर आपको कई दिनों से खांसी आ रही हो तो आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। ये जो है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसमें जो कंपोजिशन है लेवोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गिम्फेनिस एक्सपेक्टोरेंट पाया जाता है। इसका मार्केट प्राइस जो है 141 रुपये है।